आज बात को तो आज हम लोग कंटिन्यू कर रहे हैं अपने क्लास 12 के बिजनेस स्टडीज के फर्स्ट चैप्टर को, नेचर एंड सिग्निफिकेंस ऑफ मैनेजमेंट। ये उसका पार्ट बी है। पार्ट अगर आपने नहीं देखा तो प्लीज चैनल पर जाकर उसे देख लीजिए। तो हमने पार्ट ए में पढ़ा था कि मैनेजमेंट क्या होता है, मैनेजमेंट के क्या कैरेक्टरिस्टिक्स हैं एंड क्या ऑब्जेक्टिव्स रहते हैं हम लोग जब किसी भी चीज को मैनेज करते हैं। आज हम लोग इस चैप्टर को कंटिन्यू करेंगे आगे से। और यहां पर अब हम बात करें, हमने पिछली क्लास में मैनेजमेंट को क्या ऑब्जेक्टिव्स तक पढ़ लिया था। अब आज हम बात करें तो हम लोग बात करेंगे इंपॉर्टेंस ऑफ मैनेजमेंट की। इंपॉर्टेंस ऑफ मैनेजमेंट, अगर आपने कैरेक्टरिस्टिक्स को ध्यान से पढ़ लिया था तो बस कोई प्रॉब्लम नहीं है। यहाँ पर ये टॉपिक भी आपका उन्हीं में से निकलकर पॉइंट जो है वो आते रहेंगे। जैसे कैरेक्टरिस्टिक्स का सबसे पहले जो पॉइंट था वो गोल ओरिएंटेड प्रोसेस था, तो यहाँ पर भी यही है कि जो मैनेजमेंट है वो हेल्प करता है आपको गोल्स को अचीव करने के लिए। आई डोंट थिंक कि दोबारा समझाना जरूरी है, अगर है तब मैं बता देता हूँ कि अगर आप किसी भी काम को अच्छे से मैनेज करोगे तो आपने जो भी अपने गोल, जो भी टारगेट्स होंगे उन्हें आप इजीली अचीव कर पाओगे। इसमें आपको हेल्प कौन कर रहा है? मैनेजमेंट ही आपको हेल्प कर रहा है। अगली बात करें तो मैनेजमेंट से एफिशिएंसी बढ़ती है। एफिशिएंसी का कॉन्सेप्ट मैंने पिछली वीडियो में समझाया था। जब आपका काम पूरा हो जाए विद मिनिमम कॉस्ट, आपका खर्चा कम लगे, यानी कि आपके प्रॉफिट्स बढ़ेंगे अगर आपका खर्चा कम लगेगा तो ये आपका कंसेप्ट है एफिशिएंसी का। तो अगर आप एक अच्छे से मैनेज किसी भी काम को करते हैं तो उससे आपके लिए फायदा क्या पड़ता है कि आपकी एफिशिएंसी जो है वो इंक्रीज हो जाती है। नेक्स्ट हम बात करें तो आपको डायनेमिक इन्वायरमेंट जो होता है, मैंने पिछली वीडियो में डायनेमिक का मतलब बताया था जो चेंज होता रहता है। तो बेसिकली जब एनवायरनमेंट चेंज होता रहता है तो उस चेंजिंग एनवायरनमेंट के लिए आपको किस तरीके से पेश आना है उसका आपको कैसे पता लगेगा, आप उसका अच्छा परफॉर्म कैसे कर पाओगे इफ यू आर हैविंग अ गुड मैनेजमेंट। अगर आपने एक अच्छी मैनेजमेंट बनाई है तो आप उससे क्या कर पाओगे, अच्छे से उस डायनेमिक एनवायरनमेंट के अंदर भी परफॉर्म कर पाओगे। नेक्स्ट हम लोग बात करें तो आपके जो पर्सनल ऑब्जेक्टिव्स हैं उन्हें अचीव करने में हेल्प करता है। बिल्कुल आप लोग काम कर रहे हो, अगर आप अच्छे काम करोगे तो अच्छे रिटर्न्स कमाओगे, प्रॉफिट्स कमाओगे और उन अच्छे प्रॉफिट्स के थ्रू आप अपने पर्सनल ऑब्जेक्टिव, गाड़ी, बंगला, फैमिली टाइम जो भी है आप उन सब चीजों को अच्छे से एंजॉय कर पाओगे। तो ये आपका फायदा एक और आया मैनेजमेंट का। इसी के अगले हम चले तो सोसाइटी के डेवलपमेंट के लिए जरूरी है मैनेजमेंट। क्यों? जितना ज्यादा अच्छा काम होगा उतना ज्यादा अच्छे प्रॉफिट्स होंगे, उतने ज्यादा, यहाँ पे लिखते हैं, चार्ट बनाते हैं, काम अच्छा होगा। कैसे होगा? इफ यू आर हैविंग गुड मैनेजमेंट, एंड गुड मैनेजमेंट की वजह से, आपका काम अच्छा होने की वजह से कंपनी के प्रॉफिट्स बढ़ेंगे, आपके बिजनेस के प्रॉफिट्स बढ़ेंगे। प्रॉफिट्स बढ़ेंगे तो आप उन प्रॉफिट्स को अच्छे अच्छे एरियाज में अलॉट कर पाओगे और उससे सोसाइटी का डेवलपमेंट जो है वो चलता रहेगा। तो ये आपके कुछ इंपॉर्टेंस है आपके किसके? मैनेजमेंट की। आइए दोस्तों तो आगे बढ़ते हैं और हम लोग बात करते हैं नेचर ऑफ मैनेजमेंट की। नेचर ऑफ मैनेजमेंट, बेसिकली मैनेजमेंट कैसा होता है, मैनेजमेंट के नेचर को क्या बोला गया है? मैनेजमेंट के नेचर को ये बोला गया है कि मैनेजमेंट एक तरह का आर्ट भी है, एक तरह का साइंस भी है और ये प्रोफेशन भी है। मैनेजमेंट आर्ट भी है, साइंस भी है, प्रोफेशन भी है। तो हम लोग एक एक नेचर को एक एक करके डिस्कस करते हैं। जैसे हम लोग आर्ट की बात करें तो आर्ट का मतलब क्या होता है? आर्ट का मतलब होता है, हिंदी में बोले तो कला। अब कला, व्हाट इज कला? कला इज बेसिकली हर कोई इंडिविजुअल जो है वो किसी एक पर्टिकुलर काम को अपने तरीके से करता है। जरूरी नहीं है कि सबका तरीका एक जैसा होगा। मैं जिस तरीके से बीएसटी पढ़ा रहा हूं जरूरी नहीं है कि बाकी टीचर्स भी उसी तरीके से बीएसटी पढ़ाते होंगे। तो यहां पर ये मेरी एक पर्सनलाइज्ड एप्लीकेशन है। तो जब मैं अपनी इस पर्सनलाइज्ड एप्लीकेशन को क्रिएटिविटी के साथ, सालों की प्रैक्टिस के साथ, क्योंकि क्या करते हैं, वो किसी काम को करते रहते हैं तो हम लोग उसमें प्रैक्टिस कर रहे हैं और हम लोग उसमें टाइम टू टाइम क्रिएटिविटी डालते रहते हैं और उसे और अच्छा और अच्छा और अच्छा बनाते रहते हैं। तो जो हमारी पर्सनलाइज्ड एप्लीकेशन होती है जब हम उसको शो करते हैं, लेकिन यहाँ पर बात क्या है कि हमारी पर्सनलाइज्ड एप्लीकेशन है। सबसे पहली बात आई हमें थ्योरेटिकल नॉलेज की।
अब यहाँ पर अगर बात करें बिजनेस स्टडीज की बात करें, अब बिजनेस स्टडीज मैंने भी पढ़ी है, बिजनेस स्टडीज बाकी टीचर्स लोग ने उन्होंने पढ़ी है, और बिजनेस स्टडीज आप लोग भी पढ़ रहे हो। आप लोगों में से भी कई लोग ऐसा हो सकता है कि कल को जाके टीचर्स वगैरह बन जाए, तो होगा क्या, या फिर टीचर ना बने पर उन्हें इस जो नॉलेज है उसकी जरूरत जो है वो किसी ना किसी फील्ड में पड़ जाए, तो होगा क्या कि आप लोगों को उस नॉलेज को यूज करने का तरीका जो होगा वो अपना होगा, आप लोगों को इस चीज को समझाने का तरीका जो होगा वो अपना होगा, दैट इज योर पर्सनलाइज्ड एप्लीकेशन। और ये जो पर्सनल एप्लीकेशन होगी वो आपकी जरूरत नहीं कि हमेशा एक जैसी रहेगी, उसके अंदर आप टाइम टू टाइम क्रिएटिविटी डालते रहोगे विद इयर्स ऑफ प्रैक्टिसेस। तो यहाँ पर क्या है कि जब आप किसी पर्सन के पास कुछ नॉलेज है, उसको वो अपने तरीके से रिप्रेजेंट कर रहा है, तो ये क्या है, उसकी आर्ट है। तो मैनेजमेंट एक आर्ट है, क्योंकि देखो सब लोगों ने मैनेजमेंट के बारे में, हम लोग मैनेजमेंट के बारे में पढ़ रहे हैं, इनके लिए फिर आगे जाके प्रॉपर कोर्सेज है, जो कि बीबीए हो गया, एमबीए हो गया, ये प्रॉपर कोर्सेज है, जिसमें आपको थ्योरेटिकल नॉलेज दी जाएगी, साथ ही में आप इसमें प्रैक्टिकल नॉलेज भी सीखोगे, पर वो प्रैक्टिकल नॉलेज आपको किस काम आ रही है, वो बेसिकली आपकी थ्योरेटिकल नॉलेज जो है वो आप फील्ड में किस तरीके से यूज करते हो, वो आपका वहां पर पर्सनलाइज्ड एप्लीकेशन होती है, जिसको उभारने के लिए इस आर्ट वर्ड को मैनेजमेंट के अंदर यूज किया गया है। अब हम बात करें साइंस की, तो साइंस क्या होती है? साइंस कहती है कि हाइड्रोजन के 2 मॉलिक्यूल के साथ ऑक्सीजन का 1 मॉलिक्यूल मिलाओ और इससे वाटर बन जाएगा। मैंने बोला आपने ऐसे पढ़ा होगा। अगर हाइड्रोजन के 3 मॉलिक्यूल मिलाए और ऑक्सीजन का 2 मिलाए तो ये क्या बनेगा? वाटर तो नहीं बनेगा शायद, क्योंकि वाटर का जो फॉर्मूला है वो H2O है। तो यानी कि यहाँ पर एक बात क्या समझ आती है कि साइंस कुछ भी हवा में नहीं बोलता, वो उसके लिए पहले क्या करता है, वो उसके लिए एक्सपेरिमेंट्स करता है, एंड उन एक्सपेरिमेंट्स के थ्रू ही वो कुछ चीज क्या करता है कि भैया ये कॉज एंड इफेक्ट है, कॉज एंड इफेक्ट इज कॉज एंड इफेक्ट रिलेशनशिप, कॉज एंड इफेक्ट इज ऐसा करा तो ऐसा होगा, ये करा तो ये होगा, ये करा तो ये होगा, दिस इज अ कॉज एंड इफेक्ट रिलेशनशिप। तो साइंस क्या है, मैनेजमेंट के अंदर काफी सारे प्रिंसिपल्स वगैरह है, बेसिकली हमारे बुक में भी चैप्टर नंबर 2 में हम लोग हेनरी फ्योल एंड एफडब्ल्यू टेलर के बारे में बात करेंगे। उन्होंने कुछ प्रिंसिपल्स दिए हैं जो कि यूनिवर्सली एप्लीकेबल होते हैं, यानी कि जहां पे भी बिजनेस चल रहा है, जहां पर भी कुछ भी काम चल रहा है, कोई काम मैनेज करा जा रहा है, वहां पर उनके प्रिंसिपल डायरेक्टली और इनडायरेक्टली जो है वो वहां पर यूज हो रहे हैं। तो ये जो प्रिंसिपल्स है ये उन्होंने कैसे करे? ये प्रिंसिपल्स उन्होंने अपने सालों के एक्सपेरिमेंट्स के बाद, सालों के ऑब्जर्वेशंस के बाद ही बनाए हैं, और फिर उन्हें एक वेल सिस्टमाइज्ड बॉडी ऑफ नॉलेज बनाया है। यानी कि वो जो प्रिंसिपल्स है वो एक नॉलेज के लिए पूरी वो बॉडी बन चुके हैं कि वो बिल्कुल एक्सपेरिमेंटेड है, वो आप गलत या सही की बात छोड़ो, मतलब उनके तरीके से वो बिल्कुल सही बन चुके हैं और वो काफी सालों से यूज होते आ रहे हैं, तो पूरा एक साइंस बन चुका है। अब साइंस क्या हो गया? साइंस इज कि वो आपको श्योरिटी दे रही है एक तरह की कि आप ऐसा करोगे तो ऐसा होगा। तो ये आपके लिए क्या है, मैनेजमेंट साइंस भी है कि उसके अंदर जो आप प्रिंसिपल्स पढ़ रहे हो, आप मैनेजमेंट के अंदर जो भी पढ़ रहे हो, वो आपके लिए क्या है, वो आपके वर्क फील्ड में आगे जाके या पर्सनल लाइफ में आगे जाके कहीं ना कहीं काम आ सकता है। तो वो आपके लिए साइंस है, बिल्कुल कहीं बातें नहीं है, बिल्कुल प्रूफ कही हुई बातें हैं जिनके ऊपर आप काफी हद तक भरोसा कर सकते हो। एंड नेक्स्ट वन इज प्रोफेशन। जब हम प्रोफेशन की बात करें तो हम लोग मैनेजमेंट पढ़ रहे हैं, हम लोगों में से कई लोगों का बिजनेस के अंदर बहुत ज्यादा इंटरेस्ट होगा, चाहे वो हम बिजनेस खुद का करना चाहे, हम किसी कंपनी को मैनेज करना चाहे, यानी कि उसके अंदर मैनेजर वगैरह पोस्ट पे हम लोग जाना चाहे, जिसके लिए हम लोग आगे जाके बीईए एमबीए जैसे कोर्सेज जो है वो करना प्रेफर करेंगे। तो प्रोफेशन की जब हम बात करते हैं तो प्रोफेशन इज जब हम उस चीज को अपने डेली लाइफ के अंदर, अपने काम के अंदर लेके आते हैं, दिस इज आवर प्रोफेशन। तो प्रोफेशनल के लिए क्या होता है? सबसे पहले अगर प्रोफेशनल की बात करें तो अब कोई भी इंसान है वो किसी काम को मैनेज कर रहा है, एक सीए है वो किसी कंपनी के अकाउंट्स को मैनेज करता है, एक सीएस है वो किसी कंपनी के जितने भी लॉ रिलेटेड एक्टिविटीज होती है उन्हें मैनेज करता है, एक टीचर है वो अपने सब्जेक्ट की नॉलेज को क्या करता है, मैनेज करता है। तो यहाँ पर जो भी जिस भी चीज को मैनेज कर रहा है उसको उसके बारे में नॉलेज है, वेल डिफाइंड बॉडी ऑफ नॉलेज है। जैसे मैं बिजनेस स्टडीज पढ़ा रहा हूँ तो मेरे को बिजनेस स्टडीज की नॉलेज है, मैं फिजिक्स नहीं पढ़ा रहा, क्यों? क्योंकि मेरे को फिजिक्स की नॉलेज नहीं है, मैं फिजिक्स में प्रोफेशनल नहीं हूँ, मैं बिजनेस स्टडीज में प्रोफेशनल हूँ, दैट्स व्हाई आई एम टीचिंग दिस सब्जेक्ट।
तो ऐसे ही मैनेजमेंट के अंदर एक प्रोफेशनल का जो काम होता है कि वो जिस सब्जेक्ट में प्रोफेशनल है, जिस सब्जेक्ट के जिस चीज में उसके पास अच्छी नॉलेज है, वो उसे वहां पर क्या करता है, एक प्रोफेशनल की तरह यूज करता है। साथ ही में रिस्ट्रिक्टेड एंट्री, जैसे कि मैंने अपने एग्जांपल में बोला, मैं बीएसटी का टीचर हूं, मैं फिजिक्स नहीं पढ़ा सकता, यानी कि फिजिक्स के प्रोफेशनलिज्म की अगर मैं बात करूं तो मेरे पास उसका प्रोफेशनलिज्म नहीं है, मेरे पास उस केस में क्या है, रिस्ट्रिक्टेड एंट्री है, यानी कि मैं उसके अंदर एंट्री नहीं कर सकता। एक प्रोफेशन के अंदर तभी कोई एंट्री कर सकता है जब उसके पास उस फील्ड से रिलेटेड नॉलेज हो। अगर, और इसमें सबसे अच्छी बात क्या है, आपने जब 11th क्लास में बिजनेस पढ़ी थी तो उसमें आपने बिजनेस और प्रोफेशन के अंदर का एक वो भी पढ़ा होगा डिफरेंस, जिसमें आपने पढ़ा होगा कि जो प्रोफेशनल होता है उसके अंदर रिस्ट्रिक्टेड इस तरीके से होती है। अब सपोज करो मैं बिजनेस स्टडीज पढ़ाता हूं और जरूरी नहीं है कि मेरा भाई भी बिजनेस स्टडीज पढ़ा सकेगा, क्यों, बिकॉज मेरे पास की नॉलेज है उसके पास नहीं है, तो ये ऐसा काम नहीं चल रहा कि मेरे पास नॉलेज है उसके पास नहीं है और कल को मेरे को हटना पड़े तो उसको ले आएंगे, ऐसा नहीं चल पाया। क्यों, क्योंकि उसके पास इस चीज के लिए नॉलेज नहीं है, तो वो इस फील्ड में एंटर नहीं कर सकता। एंड जो प्रोफेशन होता है उसका बेसिकली मोटिव क्या होता है, सर्विस मोटिव होता है, क्योंकि हम लोग अपनी नॉलेज के थ्रू जनता को सर्व कर रहे हैं। उसके बदले में आपने पिछली क्लास में पढ़ा भी होगा कि हम लोग क्या लेते हैं, प्रोफेशनल फी लेते हैं। तो यहाँ पर प्रोफेशनल के लिए सर्विस मोटिव होता है कि वो अपनी नॉलेज से, अपनी एक्सपीरियंस से हमेशा क्या करता रहे, अपनी ऑडियंस को, अपने लोगों को हमेशा फायदा पहुंचाता रहे। और हर एक प्रोफेशनल का एक कोड ऑफ कंडक्ट होता है, एथिकल कोड ऑफ कंडक्ट। एथिकल कोड ऑफ कंडक्ट इज कुछ बातें, एथिकल इज ये चीज अच्छी है, ये चीज बुरी है, तो हर किसी के साथ होता है। जैसे हम लोग घर में रहते हैं तो हमें हमेशा क्या कहा जाता है कि बड़ों का आदर करो और हमेशा किसी से उल्टा जवाब मत दो, इस तरीके की एथिकल चीजें सिखाई जाती है ना। तो एक प्रोफेशनल के साथ भी है कि जैसे मैं टीचर हूं तो अगर किसी को नॉलेज की जरूरत है तो मेरे लिए एथिकल कोड ऑफ कंडक्ट क्या बनेगा, मैं उसको नॉलेज दूं, ठीक है। अगर उसको कोई प्रॉब्लम की वजह से वो नॉलेज नहीं ले पा रहा है, लाइक पैसों की प्रॉब्लम है, तो मैं उसको नेगलेक्ट करूं और उसको नॉलेज पहुंचाने का काम करूं, ये मेरे लिए एक एथिकल कोड ऑफ कंडक्ट है। ऐसे डॉक्टर्स के लिए कि अगर कोई इंसान उसके सामने मर रहा होगा तो सबसे पहले क्या करेगा, वो बाकी सारे काम छोड़ के सबसे पहले उस पेशेंट को देखेगा कि क्या पता उसकी किसी छोटी सी कोशिश से क्या हो सके, उस इंसान की जान बच सके। तो दिस इज द एथिकल कोड ऑफ कंडक्ट जो कि हमें फॉलो करना होता है अपने डे टू डे वर्क के अंदर, एक प्रोफेशन को फॉलो करना होता है। तो यहाँ पर अगर हम बात करें तो मैनेजमेंट हमें इन तीनों ही चीजों के लिए क्या सिखाता है, हमें तीनों ही चीजें सिखाता है। वो हमारी आर्ट को भी डेवलप करता है, वो हमें साइंस भी सिखाता है जिनके थ्रू हम लोग अपने फील्ड में उन साइंसेस को अप्लाई करके रिजल्ट्स की गारंटी अपने आप को दे सकते हैं, और वो हमें प्रोफेशनल भी बनाता है। तो मैनेजमेंट आर्ट भी है, साइंस भी है, प्रोफेशन भी है। ओके, हाँ जी। तो अब आगे बढ़ते हैं और हम लोग बात करते हैं लेवल्स ऑफ मैनेजमेंट की। जैसे कि मैंने आपको बताया था पिछली वीडियो में कि आपके घर में दादा होंगे, पापा होंगे, फिर उसके बाद आप हैं, तो हर किसी के पास अपने अपने काम है, पर हाँ जो सबसे बड़े हैं वो आपके घर में क्या है, दादा है, फिर उसके बाद में आपके पापा है, फिर उसके बाद में आप हो। तो इस तरीके से ही क्या होता है कि मैनेजमेंट के अंदर भी जब कंपनी में भी मैनेज करते हैं तो वहां पर भी क्या होता है कि 3 लेवल में मैनेजमेंट को बांटा जाता है, जिसमें सबसे ऊपर टॉप लेवल यानी कि टाइप ऑफ दादाजी कहते हैं, फिर मिडिल लेवल पापा टाइप, एंड फिर लोअर लेवल यानी कि आप लोग अपने आप को अगर घर की सिचुएशन के हिसाब से देखें तो मैं ये नहीं कहूंगा कि हमेशा आप लोअर लेवल के लिए आगे जाओगे कभी भी। मैं तो बिल्कुल यही चाहूंगा कि जो भी मेरे वीडियोस है, मेरी वीडियोस को देख रहे हैं, वो हमेशा टॉप लेवल पे काम करें कंपनीज में जाके। लेकिन हाँ, हम लोग एग्जांपल के लिए अभी घर से रिलेटेड से करते हैं। तो जब हम टॉप लेवल की बात करें तो टॉप लेवल पे कौन आएगा कंपनीज में, कंपनी के डायरेक्टर्स, सीईओस, यानी कि जो बेसिकली कंपनी के कर्ता धर्ता है, यानी कि उनके डिसीजंस के बिना, जैसे घर में दादाजी के डिसीजन के बिना क्या नहीं होता, चीजें अप्रूव नहीं होती, तो ऐसे उनके डिसीजंस के बिना चीजें अप्रूव नहीं होती। क्या होना है, कब होना है, कैसे होना है, ये सब कुछ उनसे पूछ के किया जाएगा। क्या, कब, कैसे, इस सब का जवाब जो है वो टॉप लेवल देगा। जब भी दादाजी को कुछ काम होता है तो वो क्या करते हैं, पापा को कहते हैं जाकर कि ये काम कर दे, वो काम कर दे, फलाना कर दे, निकाला कर दे। तो ऐसे ही टॉप लेवल मिडिल लेवल को भी क्या करता है, इंस्ट्रक्शंस भी देता है। ठीक है, इनके कामों की बात करें तो टॉप लेवल मिडिल लेवल को इंस्ट्रक्शंस भी देता है कि आपको
फलाना डिपार्टमेंट संभालना है, आपको सेल्स डिपार्टमेंट संभालना है, आपको परचेज डिपार्टमेंट संभालना है, वो अपने जो टॉप लेवल के नीचे जो मिडिल लेवल आ रहा है वो अपने डिफरेंट डिफरेंट डिपार्टमेंट जो भी आ रहे हैं हमारे फॉर्म में उन सबको संभालना है, कैसे संभालना है, ये सब चीजों की गाइडलाइंस जो है वो प्रोवाइड कर रहा है। अब मिडिल लेवल पे काम आ गया है तो मिडिल लेवल पे अभी कौन आ जाएंगे, बेसिकली असिस्टेंट डायरेक्टर्स हो गए या फिर डिपार्टमेंटल, क्योंकि डिपार्टमेंट संभालने की काम नहीं रहता, डिपार्टमेंटल हेड्स हो गए, ये सब लोग क्या आ जाएंगे आपके मिडिल लेवल पे आ जाएंगे। तो अब बात आती है सबसे लोअर लेवल पे। तो जब आपके ऊपर बात आती है तो आपको पता है कि घर में सबसे ज्यादा काम आपसे कराया जाता है, शक्ल भी ऐसी जाती है कभी कभी तो काम करते करते सबसे ज्यादा काम आपसे कराया जाता है बच्चों से। तो ऐसे लोअर लेवल का है, बेसिकली सबसे लोअर लेवल पे, तो दैट्स व्हाई यहाँ पर कौन होगा, जैसे अगर हम बोले तो आप घर के लिए क्या हो, लेबर हो घर की, तो यहाँ पर लेबर आ जाएगी, वर्कमैन्स आ जाएंगे, वर्कर्स आ जाएंगे, ये सब लोग छोटे छोटे, या फिर क्या कहते हैं, ज्यादा से ज्यादा आपका क्या हो सकता है कि आप घर में 2-3 भाई हो या 2-3 सिबलिंग्स हो, तो उसमें जो सबसे बड़ा वाला भाई होगा वो इनका हेड होगा, तो यानी कि इनका सुपरवाइजर बोल सकते हो आप इन्हें, और इससे ऊपर आपको कुछ काम नहीं है, पर हाँ काम अब भी सबसे ज्यादा आपका ही होगा। कैसे, ये तो लिंक हो गए यहाँ पे और यहाँ के बीच में, अब ये यहाँ पे जो काम मिलता रहेगा वो सारे वो आप लोगों से, मोस्ट ऑफ द काम जो होगा वो आप लोगों से करवाते रहेंगे। तो इस तरीके से मैनेजमेंट के अंदर इस हायरार्की में लेवल्स ऑफ मैनेजमेंट चलते हैं, सबसे ऊपर टॉप, देन मिडिल, देन लोअर। देयर इज अ हायरार्की ऑफ लेवल्स ऑफ मैनेजमेंट इन अ कंपनी, इन अ बिजनेस। सो गाइस आज के लिए बस इस वीडियो में इतना ही। आई होप आपको ये वीडियो समझ आया होगा। ये चैप्टर भी कंप्लीट नहीं हुआ है, इसको हम पार्ट सी के अंदर इसमें कोऑर्डिनेशन का पार्ट रहता है वो हम कंप्लीट कर देंगे, और तब तक के लिए आप इस वीडियो को देखें, नॉलेज को गेन करें। इस वीडियो को अच्छा लगा हो तो प्लीज लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को अपने दोस्तों के साथ शेयर करें, उनकी भी नॉलेज को बढ़ाएं, उनका भी फायदा कराएं, और बेल आइकन को दबाना जरूर चैनल पे, ताकि आप कोई नई वीडियो का अपडेट मिस ना कर पाए। और मैं अगली वीडियो में आपसे मिलता हूं, तब तक के लिए गुड बाय।